सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल ओशियन चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मुशाहिद और टेक्निकल ओशियन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम आपके लिए लाए हैं लॉजिटेक का ये कीबोर्ड, इसकी अनबॉक्सिंग। चलिए इसको देख लेते हैं हम। ऊपर के साइड में क्या क्या इसमें प्रिंट किया हुआ है। ये कुछ इस टाइप का कीबोर्ड है, वायरलेस कॉम्बो सेट है। ये माउस भी है, कीबोर्ड भी है साथ में। इसका मॉडल नंबर है MK215। ये अमेज़न से ऑर्डर किया मैंने, 1250 रुपये की मुझे ये मिला है। इसके फीचर्स हैं, इसमें जैसे कि लिखा हुआ है 10 मीटर यानी कि 30 फुट तक ये वर्किंग रेंज में रहेगा, वर्क करेगा। 10 मीटर तक अगर रेंज रहेगी। और इसमें ये दिखा गया है 24 मंथ कीबोर्ड की आपकी बैटरी चलेगी इसमें, और 5 मंथ इसमें ये माउस की लाइफ है, बैटरी लाइफ। वो तो यूज़ करने के बाद पता चलेगा कि कितनी लाइफ है। फिलहाल तो हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। पहले हमें ये माउस मिला है इसमें। अच्छा है, पूरे हैंड पे फिट हो रहा है। एक माउस हो गया। दो AAA बैटरी हैं। ये 2 AA बैटरी हैं। और एक ये वायरलेस डोंगल है जो कि हमें USB में प्लग करना है। उसके बाद ये वायरलेसली वर्क करेगा। ये इसमें दिखाया गया है कैसे आपको लगाना है और बैटरी कैसे इंसर्ट करनी है इसमें। ये कुछ यूज़र गाइड्स वगैरह हैं जो कि हम आज तक हमने पढ़ी नहीं है, काफ़ी टाइम लगता है इसे पढ़ने में। बाकी कुछ नहीं है, खाली है। चलिए हम इसमें बैटरी इंसर्ट कर लेते हैं। बैटरी हमें ये है, हम इसे ऊपर की तरफ पुश करेंगे, ये ओपन हो जाएगा। इसमें AA बैटरी लगेंगी, ये वाली। इसको हम डाल लेते हैं इसमें। इसको हम क्लोज कर देंगे। आई थिंक ये वायरलेस से सिग्नल मिलने पे ऑन होगा, या इसमें बटन दिया हुआ है वो देखना पड़ेगा। आई थिंक ये वायरलेस से सिग्नल मिलने पे ऑन होगा। ठीक है, हम इस कीबोर्ड में भी बैटरी इंसर्ट कर लेते हैं। ये कॉम्पैक्ट सा डिज़ाइन है।
छोटा सा डिज़ाइन है। इसमें हम बैटरी इंसर्ट करते हैं। इसमें बैटरी शायद इस साइड में है। इसे हम इस साइड पुश करेंगे, यहाँ पे निशान दे रखा है ये। इसे हम ऐसे पुश करेंगे, ओपन हो जाएगा कवर। यहाँ पे हमें ये ट्रिपल ए बैटरी इंसर्ट करनी है। ये इंसर्ट हो गया। इसको ऐसे ही बंद कर देंगे जैसे हमने निकाला है। ऐसे रख के हम ऊपर की साइड से पुश कर देंगे। ये इसमें कुछ ऐसा इंडिकेटर नहीं दिया है, ना नम लॉक के लिए कोई लाइट दी गई है, स्क्रॉल लॉक के लिए दी गई है, ना कैप्स लॉक के लिए कोई लाइट दी गई है। ये थोड़ी सी इसमें खामी है। वो अच्छा भी है क्योंकि लाइट होती है तो ज़्यादा बैटरी यूज़ होती है, हो सकता है इस वजह से ना दी गई है। पावर कंजप्शन सही है इसका। ठीक है, हम इसको प्लग कर लेते हैं अपने कंप्यूटर में, फिर देखते हैं वर्क कैसे करता है। ये यूएसबी हमें यूएसबी में लगानी है, ये वायरलेस स्टिक। ये हम इस यूएसबी में लगाएंगे। इसको प्लग कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पे कुछ सिग्नल आ जाएगा कंप्यूटर में। ये माउस है हमारा वायरलेस। ये देखिए, हमें कुछ नहीं करना पड़ा है इसमें, ये ऑटोमेटिक इसने डिटेक्ट कर लिया है। ये हमें कोई ड्राइवर इंस्टॉल करने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ी, ये ऑटोमेटिक इसने डिटेक्ट कर लिया है। कीबोर्ड हम चेक कर लेते हैं, कीबोर्ड की कीज़ कैसी हैं। कीबोर्ड भी वर्क कर रहा है, देखिए। थोड़ा मैं आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये कीबोर्ड भी वर्क कर रहा है सही से। ठीक ठाक है। अब देखते हैं यूज़ करने के बाद इसका क्या रिज़ल्ट आते हैं, कितने दिन चलता है बैटरीज़ की, और ये कीबोर्ड कितने दिन चलता है। फ़िलहाल मैं अभी जो है मैं TVS का यूज़ करता हूँ, ये मैकेनिकल कीबोर्ड। इसकी भी प्राइस आई थिंक 1400 रुपये के आसपास है सिर्फ कीबोर्ड ये, लेकिन ये वायरलेस नहीं आता है, ये वायर्ड वाला आता है। आप साउंड सुन सकते हैं, मैकेनिकल कीबोर्ड। मुझे यही पसंद है। फ़िलहाल जगह ना होने की वजह से मैंने ये मंगाया है, ताकि छोटी सी स्पेस में ये फिट हो जाए। ठीक है दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब भी कर लेना हमारा चैनल, ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching. Have a nice day.